बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं शाहिद महमूद और आप मेरा डिजिटल चैनल देख रहे हैं शाहिद ऑफिशियल। ये देखें जी, पहले आपने वीडियो में देखे होंगे ये बच्चे छोटे छोटे थे। ये देखें, ये एक ये वाला और एक बच्चा ये है जी। ये माशाल्लाह कितने बड़े हो गए जी थोड़े दिनों में। ये अभी 1.5 महीने 2 महीने के। मट्टी बहुत खाते हैं ये देखिए मट्टी खा रहे हैं। जहाँ मट्टी देखते हैं बस वहीं खाने शुरू कर देते हैं। ये देखिए ये दोनों बहन भाई हैं जी। बच्चे हैं ये दो छोटे। ये देखो ये तीसरा भी इनके पास। ये बच्चा बड़ा प्यारा है जी। देखें इसके पाँव के ऊपर पर भी है। ये इसकी जितनी टांगें हैं जी नज़र नहीं आती, पारी पर हैं इस पर। एक ये है और एक ये है। इसके भी ऐसे ही पारी है इसकी टांगें। फिर मिट्टी खाना शुरू हो गए। चलें जी, आप वीडियो देखें और फिर बताएं आपको वीडियो कैसे लगी, कमेंट्स में बताएं। वीडियो अच्छी लगे तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और कमेंट ज़रूर करें कि आपको वीडियो कैसी लगी। चलिए जी, फिर नेक्स्ट वीडियो तक इजाज़त दें जी। अल्लाह हाफ़िज़।